दोस्तों ये लड़की इधर से जा रही होती है, लेकिन ऐसे टाइम पे इसको देखकर शॉक हो जाता है और ये अंकल तो खाने को खा लेता है और उसके बाद ये खाने को लेकर इधर से चले जाता है। और उसके बाद यहाँ पर ये एक कोई स्टैचू नहीं है, ये एक इंसान है और ये खा भी सकता है, ये सब कुछ करता है इंसान की तरह। लेकिन जो भी इसे देखते हैं वो लोग शॉक हो जाता है और उसके बाद लास्ट में कुछ ऐसा होता है जिसको देखकर आप सब लोग हैरान हो जाएंगे। उससे पहले अगर आप अपने माता पिता या महादेव या हनुमान जी से सच्चा प्यार करते हैं तो चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपने चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब नहीं किया, इसके मतलब आप अपने माता पिता या महादेव या हनुमान जी से सच्चा प्यार नहीं करते हैं। मुझे मालूम है कि आप चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब जरूर करेंगे, क्योंकि इस लड़की की ये लड़का बॉयफ्रेंड है, जिसके वजह से जो भी इसे देखता है वो सब लोग शॉक हो जाता है और सब लोगों को लगता है ये तो एक मूर्ति है, लेकिन असल में ये सब कुछ भी नहीं है और ये सिर्फ एक